अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू स्टूडेंट। टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट द नेक्स्ट चैप्टर खुलफाए राशिदीन। आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन अबाउट द थ्री खलीफाज। नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द लास्ट टॉपिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला नू द फोर्थ खलीफा। Now I am going to read first paragraph, then explain. Hazrat Ali رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسد اللہ، حیدر اور مرتضیٰ کے ناموں سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے۔ آپ نے اپنی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ کا نکاح حضرت علی سے کرا دیا تھا۔ وہ 9 سال کی عمر میں ایمان لائے اور اعلیٰ درجے کے خطیب اور شاعر تھے۔ علم و فضل اور شجاعت و دلیری میں کوئی ان کا ہمسر نہ تھا۔ حضرت علی نہایت ہی سخی تھے، کوئی ساحل ان کے دروازے سے مایوس نہ لوٹتا۔ وہ خود بھوکے رہ جاتے لیکن کسی کو بھوکے اپنے گھر سے دروازے سے خالی ہاتھ نہ جانے دیتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اتحاد کا عالم یہ تھا کہ خلیفہ بننے کے بعد جب کوئی چیز خریدنی ہوتی تو بازار میں ایسے دکاندار کو تلاش کرتے جو انہیں پہچانتا نہ اور اسی سے سودا لیتے۔ انہیں یہ پسند نہ تھا کہ کوئی دکاندار ان کے خلیفہ ہونے کی وجہ سے رعایت دے۔ عیش و آرام کے تمام اسباب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں تھے، مگر وہ ان سے ہمیشہ دور رہے۔ اپنی خلافت کے زمانے میں انہوں نے امانت داری کا پورا خیال رکھا۔ بیت المال میں جتنا مال آتا وہ سب تقسیم کر دیتے۔ وہ اس میں اپنے کسی رشتہ دار یا عزیز کو ترجیح نہ دیتے۔ یہ تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے بارے میں مختصر معلومات۔ حضرت علی کو ہم ان پہ تھوڑا سا پہلے آپ کو مشکل الفاظ بتا دیں کہ اس میں آپ کو سمجھ میں آگے ہوں گے پیراگراف حضرت علی کے بارے میں۔ اس میں جو مشکل الفاظ ہے اس کو ہم تھوڑا سا کلیئر کرتے جاتے ہیں، اس کی میننگ بتاتے جاتا ہے۔ سب سے پہلے حضرت علی کے بارے میں، شجاعت و دلیری۔ شجاعت کہتے ہیں بہادری اور دلیری کو، بہت زیادہ طاقتور اور دلیر کرنا۔ ہمسر مطلب آپ جیسا کوئی نہ تھا، آپ کے مقابل اس جیسا کوئی نہ ہو، ہمسر کہتے ہیں۔ رعایت دینا اٹ مینس کوئی ڈسکاؤنٹ وغیرہ یا پھر پہچان کی وجہ سے کسی کو مروت کرنا رعایت کہتے ہیں۔ آئیے اس کا تھوڑا سا مفہوم ایکسپلین کر دے۔ اس کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسد اللہ اور مرتضیٰ کے ناموں سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی بھی ان کو نکاح میں دیا تھا، جو آپ کے سب سے آپ کی لخت جگر تھی، جو سب سے زیادہ آپ کو آپ کی عزیز تھی۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 9 سال کی عمر میں ایمان لے کے آئے۔ یہ عمر بہت چھوٹی عمر تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان قبول کیا۔ پیارے بچوں، یہ سوچنے جیسی بات ہے ہمارے لیے کہ اتنی کم عمر کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندگی اور موت کا فلسفہ سمجھ چکے تھے۔ یہ آپ کی صحبت تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنا فراست والا علم ملا ہے۔ وہ اعلیٰ درجے کے خطیب تھے، یعنی مقرر تھے، اور شاعر بھی تھے۔
इल्म और फजल और आपकी शुजात और दिलेरी तो मशहूर है ज़माने के अंदर। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला, जैसे खैबर के वाक़यात में हमने सुना कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने वो जो खैबर का दरवाज़ा उखाड़ा था, ये आपकी शुजात और दिलेरी थी, जो आप उस जैसा कोई और नहीं था, आपका हमसर कोई नहीं था। इसमें आप में बेशुमार खूबियाँ के मालिक थे आप। उसमें एक आपकी सखावत बहुत ज़्यादा मशहूर है कि आपके घर से आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला खुद बहुत फ़क्र फाका की ज़िंदगी गुजारे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला जो है बहुत फ़क्र फाका के अंदर ज़िंदगी गुजरी है इनकी। अल्लाह ताला ने इन दोनों पे बहुत इनके आजमाइश आई ज़िंदगी के अंदर, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला जो है हमेशा अल्लाह के रास्ते में और जो है जिहाद में रहा करते थे। इसलिए घर का हाल ये था कि घर पे बहुत ज़्यादा तंगी, और बहुत हज़रत फातिमा ख़ुद काम किया करती थी, कि आपको दूसरे वाक़यात से भी आपको समझ में आएगा। लेकिन फिर भी इतनी गुर्बत के बाद भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला का आलम ये था कि आप जैसा सखी कोई नहीं रहा है। आपने ऐसी सखावत की कि आपके दरवाजे से कोई खाली हाथ ना जाता। जैसे कि हमने एक वाक़े से इसमें मिलता है कि जैसे हज़रत हसन हसनैन जो है बीमार हुए, और हज़रत अली और हज़रत फातिमा ने रोज़ा रखा, तो वो इफ्तार के वक्त वो साहिल जो है वो वाक़या है कि वो तीनों दिन जो है आपने रोटी पकाई और वो साहिल को देते रही। मांगने आ जाता था तो साहिल को देते थे और ख़ुद पानी से इफ्तार कर लिया करते थे। कि ये आपकी बड़ी आला दर्जे की नेकी थी कि फ़क्र फाका के अंदर गुर्बत के अंदर भी सखावत किया करते थे आप। फिर आपका आलम ये था कि आपकी खिलाफत के बाद आप जो कभी बाज़ार जाते तो अननोन पर्सन से सब मतलब को जो आपको ना जानता हो उससे जाके सौदा खरीदते, ताकि कोई रियायत ना करे कि मैं खलीफा हूँ तो कोई वो रियायत ना दे दे। इसलिए आप जो है अननोन पर्सन के पास जाके उसे सौदा खरीदते थे। ऐशो आराम की तमाम चीज़ें और सारी चीज़ें आपके कदमों में थी, लेकिन आपने हमेशा इससे दूरी रखी। कभी अपनी खिलाफत के ज़माने में उन्होंने पूरी अमानतदारी के साथ में बैतुल माल और इसका ख्याल रखा। जितना माल आता सब गरीब गुरबा में तकसीम कर देते, बल्कि अपने घर वालों का भी इसमें ख्याल नहीं रखते आप। कभी अपने रिश्तेदारों को भी तरजीह ना देते, बल्कि सारा का सारा जो है बैतुल माल का माल जो है वो जो मसाकीन जो जो हक थे जिनके हक होते हैं मुस्तहकिन तक के पहुँचा दिया करते थे। अपने घर वालों का भी इसमें ख्याल नहीं रखते। तो ये थे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की चंद बातें। वैसे तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला को अल्लाह तआला ने बेशुमार खूबियों का मालिक बनाया है, और आपको इल्म फ़ज़ल को है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है कि अली मैं जो है शहर इल्म के का शहर हूँ, और हज़रत अली क्या है दरवाज़ा है। तो आपको इतनी बड़ी बशारत मिली है, तो आपको ये जो है इल्म और फजल के साथ मिली हुई है। अल्लाह ताला ने हुजूर हसन की सोहबत आपने अख्तियार की, और जो चारों खुलफादीन खुलफा राशिदीन ने जो है वो हुजूर हसन की सोहबत पाकर जो है वो अपनी ज़िंदगी इस तरह गुजारी जैसे हुजूर हसन ने इनसे कहकर गए थे। और आपने बिल्कुल ऐन आप क्या इबादत आपका हजर में सफ़र में जो आपने देखे है बिल्कुल एज वैसी ही ज़िंदगी आपकी गुजरी है। ये खुलफाए राशिदीन की ज़िंदगी थी जो बहुत ज़्यादा वसी है। हम दिगर किताबों से इनका मुताला करें, इनकी और भी बेशुमार वाक़यात है। ये एक छोटी सी हमको इन्फॉर्मेशन थी इनके बारे में, और ये हमारे लिए आइडल है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबा जो है सितारों की मानिंद है, किसी एक की भी इत्तबा करोगे तो फलक को पहुँच जाओगे। तो ये हमारा आज का टॉपिक खुलफाए राशिदीन जो है वो ख़त्म हुआ, और अब नेक्स्ट टाइम में आपको जो है वो उसमें मीनिंग्स आपको जो दिए जा रहे हैं ये मीनिंग्स देखना है आपको, ये दिखाई दे रहे होंगे आपको, ये मीनिंग्स आपको कॉपी करना है, ये आपका होमवर्क है। और इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपको जो है वो एक्सरसाइज दी जाएंगी। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।